प्यारे बच्चों, देखो ब्रेड बटर। ब्रेड बटर को हिंदी में ब्रेड बटर कहते हैं। यह जल्दी बनने वाला नाश्ता है। ये है ब्रेड बटर। प्यारे बच्चों, देखो सैंडविच। सैंडविच को हिंदी में सैंडविच कहते हैं। ये ब्रेड से बनाया जाता है। ये है सैंडविच। प्यारे बच्चों, देखो पोहा। पोहा को हिंदी में पोहा कहते हैं। यह हल्का और स्वादिष्ट होता है। ये है पोहा। प्यारे बच्चों, देखो उपमा। उपमा को हिंदी में उपमा कहते हैं। यह सूजी से बनाया जाता है। ये है उपमा। प्यारे बच्चों, देखो इडली। इडली को हिंदी में इडली कहते हैं। यह नरम और हेल्दी होती है। ये है इडली। प्यारे बच्चों, देखो डोसा। डोसा को हिंदी में डोसा कहते हैं। यह कुरकुरा और स्वादिष्ट होता है। ये है डोसा। प्यारे बच्चों, देखो पराठा। पराठा को हिंदी में पराठा कहते हैं। यह घी में बनाया जाता है। ये है पराठा। प्यारे बच्चों, देखो आलू पराठा। आलू पराठा को हिंदी में आलू पराठा कहते हैं। ये बहुत स्वादिष्ट होता है। ये है आलू पराठा। प्यारे बच्चों, देखो ऑमलेट। ऑमलेट को हिंदी में ऑमलेट कहते हैं। यह अंडे से बनाया जाता है। ये है ऑमलेट। प्यारे बच्चों, देखो बॉइल्ड एग। बॉइल्ड एग को हिंदी में उबला अंडा कहते हैं। यह हेल्दी होता है। उबला अंडा। प्यारे बच्चों, देखो कॉर्नफ्लेक्स। कॉर्नफ्लेक्स को हिंदी में कॉर्नफ्लेक्स कहते हैं। ये दूध के साथ खाया जाता है। ये है कॉर्नफ्लेक्स। प्यारे बच्चों, देखो पैनकेक। पैनकेक को हिंदी में पैनकेक कहते हैं। यह मीठा और मुलायम होता है। ये है पैनकेक। प्यारे बच्चों, देखो टोस्ट। टोस्ट को हिंदी में टोस्ट कहते हैं। ये कुरकुरा होता है। ये है टोस्ट। प्यारे बच्चों, देखो बनाना शेक। बनाना शेक को हिंदी में केला शेक कहते हैं। ये ठंडा और मीठा होता है। ये है केला शेक। प्यारे बच्चों, देखो मिल्क। मिल्क को हिंदी में दूध कहते हैं। ये शरीर के लिए फायदेमंद होता है। ये है दूध। प्यारे बच्चों, देखो टी। टी को हिंदी में चाय कहते हैं। ये सुबह पी जाती है। ये है चाय। प्यारे बच्चों, देखो कॉफी। कॉफी को हिंदी में कॉफी कहते हैं। ये ताजगी देती है। ये है कॉफी। प्यारे बच्चों, देखो फ्रूट्स। फ्रूट्स को हिंदी में फल कहते हैं। ये हेल्दी होते हैं। ये है फल। प्यारे बच्चों, देखो स्प्राउट्स। स्प्राउट्स को हिंदी में अंकुरित दाल कहते हैं। ये बहुत पौष्टिक होता है। ये है अंकुरित दाल। प्यारे बच्चों, देखो दलिया। दालिया को हिंदी में दलिया कहते हैं। ये हल्का और हेल्दी होता है। ये है दलिया। बच्चों, अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।